हेलो एंड वेलकम दोस्तों, स्वागत है एक और नए कमाल के वीडियो में। तो आज हमारे पास एक टेक्नो का डिवाइस है जिसमें स्पीकर की समस्या है। तो सबसे पहले मैं आपको इसकी आवाज़ टेस्ट कराता हूँ, इसमें किस प्रकार से समस्या है। हाँ तो दोस्तों, जो हमारा डिवाइस है इसकी जो साउंड है वो काफ़ी स्लो हो चुका है। इसको करेंगे बड़ी आसानी से रिपेयर। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में जो बेल आइकन है उसको ऑल पे भी सिलेक्ट कर लेना। तो मैंने आपको स्पीकर का साउंड चेक करा दिया। तो सबसे पहले इसको हम ओपन करेंगे। ओपन करने से पहले इसकी जो सिम ट्रे है इसको निकालेंगे बाहर डिवाइस से। और सिम ट्रे निकल चुकी है। बैक पैनल इसका प्लास्टिक का है, आसानी से निकल जाएगा बैक पैनल भी इसका। ये देखिए, नाखून से निकाल ले रहा हूँ। आप नाखून से भी निकाल सकते हैं, आपके पास का अगर कोई टूल है तो आप उससे भी निकाल सकते हैं। तो ये देखिए, हमारा जो डिवाइस है इसका जो बैक पैनल है वो लगभग निकल चुका है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, क्योंकि अगर आप बीच में वीडियो को छोड़ दोगे तो आप अपना जो डिवाइस है उसको रिपेयर नहीं कर पाओगे। ये जो बैक पैनल है इसका जो कैमरा है, कैमरा की साइडों से चिपका हुआ है गिलू से। तो इसको आज थोड़ा हिसाब से निकालना होगा, क्योंकि अगर आप जब ज़बरदस्ती या ज़्यादा झटके से निकालेंगे तो आपका बैक पैनल टूट भी सकता है। ये मैंने धीमे धीमे करके निकाल लिया है और ये निकल चुका है। हमारा जो बैक पैनल है आसानी से निकल गया। हालांकि थोड़ा फोर्स देना पड़ा, लेकिन झटके से नहीं निकालना, आपको हल्का हल्का फोर्स देना है, यानी कि हल्का हल्का पकड़ के खींचना है, आसानी से निकल जाएगा। उसके बाद जो इसका स्पीकर है, जो हमारा ये डिवाइस है, इसका जो स्पीकर है वो नीचे की साइड में नहीं है। ये देखिए, मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ पे माइक है, यहाँ पे चार्जिंग कनेक्टर है और हेडफोन जैक है, लेकिन यहाँ पे स्पीकर नहीं है। इसका जो स्पीकर है वो सामने की साइड में है। यहाँ पर इसका स्पीकर होता है इस जगह पर, और ये सामने की साइड आवाज़ निकलती है इसकी। जिस डिवाइस में सामने की तरफ यानी ऊपर की तरफ और सामने की तरफ आवाज़ आती है, नीचे की तरफ स्पीकर नहीं है, उसमें सबसे ज़्यादा समस्या आ रही है। चाहे वो टेक्नो का डिवाइस हो, चाहे इन्फिनिक्स का हो, चाहे किसी और कंपनी का। तो ये देखिए, हमारा जो डिवाइस है ये हमने इसको स्क्रू वगैरह निकाल लिए हैं और डिवाइस को भी ओपन कर लिया है। यहाँ पे इसका स्पीकर है, स्पीकर निकालेंगे। सबसे पहले मैं आपको इसमें दिखाऊंगा कि इसमें स्पीकर में दिक्कत है या इसकी जाली में दिक्कत है। 99% जो डिवाइस जो होते हैं उनमें जो दिक्कत आती है वो जाली बंद हो जाने की वजह से आवाज़ कम हो जाती है और आवाज़ फड़फड़ाने भी लगती है। इसमें बहुत ज़्यादा स्लो हो चुकी है आवाज़। स्पीकर को चेंज बाद में करेंगे, एक बार इसको क्लीन करके देखेंगे। हालांकि 99% डिवाइस में क्लीन करने के बाद जो साउंड है वो क्लियर हो जाता है और लाउड भी हो जाता है। आपके पास कोई दूसरा डिवाइस है, जैसे इन्फिनिक्स है और रियलमी वगैरह है, अगर उसमें जो आवाज़ की समस्या है तो उसका वीडियो मैं आपको आई बटन में दे दूंगा और नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है मैं उसमें भी लिंक दे दूंगा, वहाँ से जाकर के भी वो वीडियो देख सकते हैं। क्योंकि काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो हैं, काफ़ी ज़्यादा समस्या आ रही है डिवाइसों में साउंड से संबंधित। तो आपको प्रॉपर आपका जो मॉडल है मैं उसके ऊपर वीडियो बना चुका हूँ, उसका लिंक मैं आपको उपलब्ध करा दूंगा। यहाँ पे देखिए, एक होल है यहाँ पे। चाहे तो स्पीकर की आवाज़ यहाँ से भी निकल सकती है, लेकिन इसके ऊपर जो बैक पैनल है वो एडजस्ट हो जाता है, इसलिए बंद हो जाता है। आवाज़ जो निकलती है वो यहाँ जाली से निकलती है। जाली को बड़ी आसानी से क्लीन करेंगे। आप इसको ब्रश से क्लीन नहीं कर सकते, आपको एक वायर लेना होगा जो इनके जो होल हैं उसमें आसानी से फिट हो जाए। ये देखिए, एक वायर ले लिया है मैंने। ये काफ़ी थोड़ा हार्ड वायर था और काफ़ी सीधा वायर था, पतला वायर था। ये देखिए, जहाँ से भी होल में लगाता हूँ वहाँ से नीचे की तरफ गंदगी निकलती है। देखिए, काफ़ी ज़्यादा गंदगी मैं दिखाऊंगा नीचे इसमें से निकली हुई। तो क्योंकि जो स्पीकर है, जो जाली लगी हुई है, इसके जितने भी होल थे वो बंद हो चुके थे, तभी जिनकी वजह से जो ये हमारा डिवाइस है इसकी जो साउंड है वो काफ़ी स्लो हो गया था, यानी कि बहुत ही ज़्यादा स्लो है इसका जो साउंड है। मैं इसको जाली को क्लीन करने के बाद देखूंगा जो डिवाइस है हमारा वो चलता है, ये आवाज़ क्लियर आती है नहीं। हालांकि 99% सही हो जाएगा। आप भी इसी प्रकार से क्लीन कर सकते हैं। आप एक बार अपने डिवाइस को बिना खोल के, यानी तब पहले खोले नहीं और पहले इसे क्लीन करके, जिस प्रकार से मैं कर रहा हूँ उस प्रकार से भी कर सकते हैं। तो ऐसा भी हो सकता है आपका जो डिवाइस है बिना खोले ही क्लीन हो जाए। ये देखिए, यहाँ पे मैंने इसको क्लीन कर लिया है और ये देखिए नीचे जो डस्ट के पार्टीशन पड़े हुए वो इसी में से निकले हैं। ये देखिए, छोटे छोटे, ये क्लीन कर लिया है मैंने। और इसकी जो जाली लगी हुई थी उस पर थोड़ी गंदगी या मिट्टी लगी हुई होगी। ये देखिए, मैं दिखाऊंगा अभी आपको जाली इस डिवाइस की, जिसको थोड़ा क्लीन कर लेना ब्रश वगैरह से, लेकिन उसमें कोई भी लिक्विड नहीं डालना आप, पेट्रोल या क्लीनर वगैरह, क्योंकि ये जाली बंद हो जाएगी फिर दिक्कत आएगी। ये रख ली है मैंने। और अगर ज़्यादातर इसको क्लीन करना चाहते हैं तो थोड़ा हवा मार देना इसमें हल्की सी, वो क्लीन हो जाएगी। स्पीकर रख लिया है मैंने इसका। और इसके बाद जो डिब्बी है, यानी कि इसकी जो खोल मान लीजिए, डिब्बी मान लीजिए या पैकिंग मान लीजिए, उसको लगाएंगे और उसके बाद लगाएंगे इसके स्क्रू और इसको चेक करेंगे। हमारा जो डिवाइस है उसको असेंबल करने से पहले एक बार मैं चेक कराऊंगा आपको।
वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक कर दो और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। तो ये देखिए हमने इसकी जो डिब्बी है ये लगा ली है और इसके जो स्क्रू हैं वो भी मैंने लगा लिए हैं। इसके स्क्रू लगाने के बाद एक बार मैं इसे टेस्ट करके देखूंगा क्योंकि इसका जो साउंड है वो क्लियर आ रहा है, लाउड हुआ है या नहीं हुआ है। तो आप भी देखिए मैं करता हूँ इसको टेस्ट। जाली क्लीन करने के बाद इसका जो साउंड था वो पहले की तुलना काफ़ी ज़्यादा लाउड हो चुका है, यानी कि जो डिवाइस जो आया था जिस प्रकार से इसका साउंड तब था वो उसी प्रकार से हो चुका है। हालांकि जो माइक मैं चेक करा रहा हूँ आप उसमें सही तरह से चेक नहीं कर पाएंगे क्योंकि माइक जो होता है वो आपको लगभग सेम क्वालिटी देगा, लेकिन फिर भी आप अगर ध्यान से देखेंगे तो शुरू में मैंने चेक कराया था तो काफ़ी स्लो साउंड था इसमें, और अभी मैं चेक कर रहा हूँ तो काफ़ी लाउड और क्लियर साउंड है। पहले हल्का हल्का ये फड़फड़ा जाता था स्पीकर और जो साउंड था वो काफ़ी डाउन था, लेकिन अभी ये डबल से भी ज़्यादा इसमें आवाज़ हो चुकी है। लेकिन आपको हो सकता है माइक में पता पड़ रही हो, यानी जो वीडियो है हो सकता है नहीं भी पता पड़ रही हो क्योंकि कुछ वीडियो सैंपल और जो ऑडियो होती है वो माइक में सही से पकड़ में नहीं आती, तो आप भी उसको सही से महसूस नहीं कर सकते। लेकिन अगर आप बिना माइक के मैं देखूँ तो इसमें मुझे काफ़ी ज़्यादा जो साउंड है पहले की तुलना काफ़ी ज़्यादा इसमें महसूस हुआ है। ये देखिए यहाँ पे इसका स्पीकर था और यहाँ पे होल था लेकिन वो बंद है। अगर वो होल चालू होता तो काफ़ी ज़्यादा आवाज़ होती। एक बार मैं फिर से इसको टेस्ट करके दिखाता हूँ कि ये सही से काम कर रहा है नहीं कर रहा। हाँ तो दोस्तों हमारा जो डिवाइस है वो लगभग रिपेयर हो चुका है। आपको किसी और मोबाइल से संबंधित कोई सहायता चाहिए तो कमेंट कीजिए या फिर इंस्टा पर DM कीजिए। तो वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। तो चलिए मिलते हैं किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ।